आको एक ऐसी सुमेरियन डीमनेस है जिसका नाम सुनते हाय लोग कांप उठते थे। प्राचीन सुमेर में लोग मानते थे कि बीमारी और बुखार के पीछे सिर्फ प्राकृतिक वजह नहीं, बल्कि अनदेखी शक्तियां भी होती हैं। इन्हीं में से एक थी अक्को। कहानियों के मुताबिक अक्को एक भयंकर शक्ति थी जो बीमारियों को जन्म देती थी। जब किसी गांव में अचानक बुखार, कमजोरी या अजीब रोग फैल जाते थे, तो लोग कहते थे अक्को आ गई है। वो कमजोर, बीमार और तन्हा लोगों को अपना शिकार बनाती थी। लोगों ने इसे अपना दुश्मन माना। बच्चों, वृद्धों और गरीब लोगों को सबसे ज्यादा खतरा होता था। अक्को रात में चुपके से आती और उनके शरीर में अजीब सी जलन, बुखार या दर्द छोड़ जाती। यूं श्रापित माना जाता था, एक ऐसी शक्ति जो रोगी को धीरे धीरे खत्म कर देती। सुमेरियन मानव समाज में बीमारियों का कोई वैज्ञानिक इलाज नहीं था। हर रोग को किसी देवता या डेमन की श्राप से जोड़ा जाता था। अक्को का डर इस कदर था कि लोग उसकी शांति के लिए मंत्र, यज्ञ और बाली तक देते थे। कहीं कहीं पर लोग अपने बच्चों को रात में घर के अंदर बंद करके सुलेते ताकि अक्को उन्हें ले ना जाए। कहते हैं अक्को सिर्फ शारीरिक बीमारी ही नहीं, बल्कि मानसिक दर्द भी फैलाती थी। उसका आना गांव में डर का माहौल बना देता था। लोग सोचने लगते थे कि उनका शरीर उनका साथ छोड़ रहा है। दोस्तों और परिवार से दूरी, अंधेरे में सांसें तेज हो जाना, ये सब उसकी आमद का संकेत माना जाता था। आज भी कुछ लोग इसे एक प्राचीन रूप में मानते हैं। जब अचानक बीमारियों का प्रकोप होता है, तो लोग यूं अक्को का श्राप कहकर डर से कांप उठते हैं। अक्को की कहानी हमें बताती है कि कैसे लोग पुराने समय में अपने दुखों को समझने के लिए अलौकिक शक्तियों पर विश्वास करते थे। अगर आप रात को अकेला हो और बुखार या अजीब दर्द महसूस हो, तो क्या ये सिर्फ रोग है या अक्को अपने शिकार को ढूंढ रही है? उद्धरण चिन्ह।